आज हम खोल रहे हैं EGR। और EGR अक्सर गाड़ी मिसिंग करती चलती से चेक लाइट आ जाती है, चेक टाइप की लाइट आती है, तो उसके लिए आपको ये इंडिकेटर का ये काबले खोल के इसको साफ़ करना चाहिए। तो खोलेंगे हम और इसको अंदर साफ़ करेंगे। देखते हैं आप, इस वजह से गाड़ी अक्सर मिसिंग करती है, चेक लाइट आ जाती है और गाड़ी पता नहीं लगता कोड क्या है, तो ये अक्सर गंदा हो जाता है, अंदर से कार्बन आ जाती है। या इंडिकेटर खोल के साफ़ कर लें या पैर से इंडिकेटर खोल के आप साफ़ कर सकते हैं उसको। और देख सकते हैं काबले खुल रहे हैं सारे। पैप उसका पहला और ये पैप बता रहे हैं पानी का। और ये आप देख सकते हैं खुल चुका है। अच्छा 5,000 तो बकाया 9,000 कितने पैसे बने उनके जो आज किसी कार्बन साफ करेंगे। ये कार्बन साफ करने साफ ही है, इससे सुराख कहाँ खुले हुए हैं, ये साफ ही है। लेकिन इसमें ऑयल क्यों आया है? ये साफ है सर। ऑयल वजह क्यों आया है? ऑयल वजह से है भाईजान, क्योंकि ये ऑयल जब मोटर डाल रहे हैं कार्बन आए हैं। ये पानी है सर। चलो गाड़ी अगर मिसिंग, ये होंडा की रीबर्थ गाड़ी है, होंडा हाइब्रिड गाड़ी है, सिविक वोन 9 मॉडल। इस गाड़ी में गाड़ी भारी हो जाती थी और गाड़ी मिसिंग करती थी, मतलब और चेक लाइट आ जाती थी। जो गाड़ी भारी हो उसका मसला हो तो ये देख सकते हैं कि ये इसमें मतलब सुराख से बंद हो जाती हैं। 1 2 3 सुराख अभी हमने इसे खोल दिए हैं, अभी और भी खोलने हैं, ये सुराख बंद हो जाती हैं। तो जो EGR कोड आ रहा हो या आपका उसके बाद अल्लाह भला कर एंगल सेंसर की लाइट आ रही हो बाद दफ़ा, या चेक लाइट आ रही हो और कोड ट्रबल ना हो रहा हो, या कोयलें बार बार स्टार्ट कर रही हो, या कोयलें मतलब आपकी कोयल कोड आ रहा हो लेकिन कोयलों में मसला ना हो, तो ये जगह अक्सर बंद हो जाती है। जो इसको हम साफ़ करेंगे और फिर फिट करते हैं, फिर चेक कराते हैं आपको। तो ये साफ़ हो रहे हैं इसके। और ये साफ़ हो रहे हैं सुराख रिबड़ के। जो गाड़ी मिसिंग कर रही हो या चेक लाइट आ रही हो या गाड़ी को गाड़ी भारी हो जाए तो ये साफ़ करने चाहिए। ये सुराख खोल के 4 काबले खोल के आप साफ़ कर सकते हैं। बस ये बस ये साफ़ हो चुके हैं, बस फिट करना है इसको। और प्लेट साफ़ हो रही है। हवा की प्लेट है, ये होना भी कौन सी GR की प्लेट साफ़ हो रही है। और ये वापस टाइट कर रहे हैं। ये GR है, बिल्कुल टाइट हो रहे हैं सारे। और ये खास लगा इसके अंदर। और ये बहुत टाइट हो गए। इंशाल्लाह इसके बाद गाड़ी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, ना मिसिंग करेगी और ना गाड़ी भारी होगी। लगा रहे हैं साफ हो जैसी है ना। हाँ ये कैंडल लग रहा है। और ये गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और चेक लाइट चेक करते हैं आपको।